अस्सलाम वालेकुम भाई, वेलकम बैक टू योर न्यू फर्स्ट ब्लॉग ऑफ दिस चैनल। तो भाई आज हमारा फर्स्ट ब्लॉग है इस चैनल पे। तो सबसे पहले आज हमने करना है हमने इसको आज इसको हमने धोना है, फिर चमचाना है। अभी चलो स्टार्ट करते हैं चमचाना। शैम्पू भी आ गया बाइक धोने के लिए। तो ये मिरर लगा हुआ है बाइक पर, थोड़ा गंदा लगता है। चलो साफ़ करते हैं। चले इसको ये वाला ताला निकाल लेते हैं, वरना ताले भी जंग लग गया है। चलो कोई ढूंढे ब्रश वगैरह निकाल लिया। अभी हमने पाइप लगा के साफ़ करते हैं, तो प्योर साफ़ करते हैं। बस मार तो कुछ अभी ये हालत होगी बाइक की। थोड़ी बहुत तो साफ हो गई है। हाँ साफ होगी। अब ये भी बाइक आ रही है, ये तो फुल धुलने के लिए इसके 150 रुपये लूँगा। हाँ लो ये तो हो गई है। बस उसको शैम्पू मारे। शैम्पू लिया जाए घर से, इधर आ। शैम्पू लिया घर से जाके। ये बाइक साफ हो रही है, कर इतना ही पाइप आता है। ये भी बड़ी गंदी हुई है। टायर वायर साफ मार। ये तो अपनी हो गई। अब इसको हल्का हल्का करता है बस। तो करें उस साइड से मार पानी। टायर वायर दिखा, टायर वायर में मार। अब जा शैम्पू वैम्पू लेकर आ घर से। हमारे घर में पाइप नहीं लगा क्या? नहीं ना, पाइप नहीं होता। बंद करो। अब मेरी बात सुन, घर से जा कपड़ा लेकर आ बड़ा सा, और जाके पानी वो ले आ, शैम्पू ले आ। आके वीडियो बना मेरी तू। आगे आगे आ, शॉर्ट बना जहाँ बना जहाँ पानी आ रहा। इसकी बटन कहाँ पे? वॉल खोल दिया। वॉल है इधर आ, पीछे आ। वैसे पानी नहीं मार, पीछे वॉल जा रही है। राम अंकल का प्रेसिंग मार। बाइक भी साफ हो रही है। बाइक भी साफ हो रही है पूरे मोहल्ले। नहीं अरे इधर आगे लगा दिया। सर्विस स्टेशन बना लिया। हाँ ना, 150 रुपये पर बाइक, 300 भी आ रहा सारे आते मोटर बाइकों में लंबे मार रहे। हाँ बाइक साफ कर रहा हूँ अंकल, ये तो करना होगा। ओ बंद तो घंटी कैसे बंद करना है?
हालत थोड़ा बच्चा पानी जाया कर रहा था गाले में बिजली का बिल कमा था पीछे से होना मुझे हाँ चल भाई बंद कर बंद करना यहाँ का सर बना यहाँ से बोला मार बना हाथ दे रहा क्या कर दे तो वैसे अभी यार रात हो गई अभी टाइम 11:08 हो गए टाइम भी मेरा चलो आज के लोग यहाँ पे एंड करते हैं हमारा फर्स्ट ब्लॉग तो आज के लोग हम यहाँ पे एंड करते हैं तब तक बाय एंड सी यू तो चलो शाटो